रिकवरी पे आई है, स्टार्ट नहीं हो रही गाड़ी। मारी आफत तो अंदर से भी चेक कर लेते हैं। ये देखें जी, करंट कर रही है, स्टार्ट नहीं हो रही। करंट आई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। ये जो गाड़ी है निसान सनी है, 2010 मॉडल है, मेड इन जापान है। इसमें प्रॉब्लम है, इसकी गाड़ी में चेक इंजन की लाइट आ रही है, करंट कर रही है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही। ये मसला है गाड़ी में। तो आज इस फॉल्ट को इस वीडियो में क्लियर करते हैं, देखते हैं क्या मसला। ये देखें जी, स्विच ऑन है, इसकी सिक्योरिटी की लाइट कंटिन्यूसली ऑन है। यहाँ पे ये बंद होनी चाहिए, स्विच ऑन है तो इसको बंद होना चाहिए। ये देखें जी, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। अच्छा, ये मसला है गाड़ी में। तो इसमें स्कैनर हमने लगाया है, स्कैनर ECM को कम्युनिकेशन नहीं कर रहा। अभी स्कैनर दूसरा लड़का लेके गया हुआ है, तो मैं आपको वैसे बता रहा हूँ कि ये ECM को कम्युनिकेशन नहीं कर रहा। तो ये देखें, सिक्योरिटी की लाइट इसकी स्टिल ऑन है और इसकी हमने इग्निशन कॉइल में करंट चेक किया, करंट नहीं आ रही। और जब इसका कनेक्टर निकालते हैं, इसके अंदर आपको एक इग्निशन की करंट आनी चाहिए, एक ग्राउंड और एक सिग्नल की वायर। इसमें इग्निशन की करंट भी नहीं आ रही। ये ग्रीन वायर है, इसके अंदर इग्निशन की करंट आनी चाहिए, नहीं आ रही। ये देखें, जो ब्लैक वायर है इसके अंदर ग्राउंड आएगा और ये जो वायर है ये हमारी सिग्नल की जो ECM की, ठीक है। और फैन भी इसके देखें जी डायरेक्ट चल रहे हैं। जब तक इसके अंदर इग्निशन की करंट नहीं आएगी, ECM के अंदर इसकी और इसकी जो इग्निशन की करंट है वो कॉमन है। तो फ्यूज़ भी मैंने सारे चेक कर लिए हैं। अब मैं पहले फॉल्ट को ट्रेस करता हूँ, फिर आपके साथ शेयर करता हूँ। पहले हमने फ्यूज़ चेक करने होते हैं। फ्यूज़ इसके सारे मैंने अंदर बाहर से सारा कुछ चेक कर लिया। अब सबसे पहले मैं फॉल्ट को पकड़ता हूँ, फिर आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। गाड़ी का फॉल्ट मिल गया है। सबसे पहले मैं आपको रिले की करंटें चेक करवाता हूँ। एक करंट आ रही है, दो करंट आ रही हैं, तीन करंट आ रही हैं, ठीक है। एक, दो और तीन, मतलब कि ये जो इसके अंदर एक रेड वायर है, एक वाइट वायर है। इसके अंदर आपको 12 वोल्ट करंट मिलेगी और एक वायर ये वाली है वाइट में ब्लू लाइन वाली, ठीक है। एक इसमें करंट, मतलब 3 करंटें इसमें आएंगी। अब मैं आपको इसका ग्राउंड चेक कराता हूँ। मल्टीमीटर को 12 वोल्ट पे सेट कर लिया। इसकी एक ब्रोक मैंने पॉजिटिव पे लगाई है, मतलब 6 पिन वाली रिले है। तो इसके अंदर 2 ग्राउंड आएंगे, 3 करंटें आएंगी और ये वाली जो वायर है, ये वायर सीधा हमारी ECM में जा रही है और सीधा इग्निशन कॉइल की जो करंट ग्रिप है उसके अंदर जा रही है। ये देखें, एक ग्राउंड आ रहा है हमारा इस वायर में और इसके साथ वाली जो पिन है वो हमारी ECM से आ रही है, ये वाली। ये ग्राउंड आएगा, ये देखें, ये ग्राउंड आएगा ECM से। मतलब 5 वायर क्लियर होगी। जो छठी वायर है वो ECM में भी जा रही है, आउटपुट सप्लाई, और हमारी इग्निशन कॉइल के जो ग्रिप हैं उसमें करंट आती है, उसमें भी जा रही है, ठीक है। और ये सिक्योरिटी की लाइट स्टिल ऑन है, स्विच ऑन है। अब ये देखें जी, ये रिले हमारे पास एक पड़ी थी, ये लगा दी। स्विच ऑन करो, सिक्योरिटी की लाइट बंद है, स्विच ऑन है। ये देखें, सेल्फ मारो। अभी गाड़ी गियर में थी, इस वजह से सेल्फ मारो। ये रिले हमारे पास एक पड़ी थी एक्स्ट्रा, वो लगाई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मसला क्लियर हो गया। इसकी रिले का मसला था। अभी देखें, गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी स्टार्ट हो गई है। ये हमारी रिले का मसला था, ठीक है। ये निसान सनी जापानी गाड़ी है, इसकी रिले यहाँ पे आई, ठीक है। ये रिले से आपकी एक करंट इग्निशन कॉइल पे भी जाएगी, जो इग्निशन की होती है, और एक वायर से यहाँ से ही, मतलब यहाँ से एक वायर निकलेगी जो आपकी ECM में भी जाएगी और इग्निशन कॉइल पे भी जाएगी, ठीक है। ये रिले अगर ख़राब होगी तो आपकी दोनों चीज़ें काम नहीं करेंगी। सिक्योरिटी की लाइट आएगी और इग्निशन कॉइल का जो ग्रिप है उसके अंदर इग्निशन की करंट आती है, वो करंट भी नहीं आएगी। तो ये कॉमन फॉल्ट आता है इसमें। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह ये देखें, हमारा मसला क्लियर है। लाइट ब्लिंक कर रही है, जैसे ही स्विच ऑन करेंगे सिक्योरिटी की लाइट बंद हो जाएगी। करो स्टार्ट दोबारा। ये देखिए, गाड़ी स्टार्ट हो गई है।
तो वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक कर दें। अल्लाह हाफिज़।